चलो जी। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर आफियत के साथ होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त शुएब खालिद बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सहीवाल बकरा टीवी। तो माशाल्लाह दोस्तों, खिदमत में एक और नई और ज़बरदस्त बकरों की और इसमें कुछ पट्टे भी हैं और बकरी भी है, तो नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। तो वीडियो शफ़क़त भाई की है, काफ़ी दिनों बाद शफ़क़त भाई स्क्रीन पे आ रहे हैं, तो उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ताला इस दफ़ा भी सस्ते रेट के साथ होंगे। तो जो मेरे चैनल पे नए आ रहे हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि मेरा यूट्यूब चैनल साहिवाल बकरा टीवी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी के बटन को दबाएं और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शेब भाई की हाल है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। शफ़क़त भाई तुसी सुनाओ, ठीक हो? खैरियत है? तबीयत से ठीक है? शफ़क़त भाई टोटल कितने जानवर हैं? मेरे को 12 जानवर है। 12 जानवर हैं। की इंदे शामिल है? इंदे एक बकरी है सून वाली तैयार बकरी कन्फर्म। उस तो बाद 3 मादियां ने छोटियां 5-5 महीने दी। अच्छा, ते 8 बकरे है। 8 बकरे ने, एक बकरी है तो 3-4 मादियां ने, ठीक है। 12 जानवर है। अच्छा, बकरी की गारंटी होएगी? बिल्कुल गारंटी। अच्छा शफ़क़त भाई अपना मोबाइल नंबर दस दे। 0311 0311 69 69 62 101 व्हाट्सएप नंबर, कॉल नंबर 69 62 101 0311 69 62 101। जानवर वे काई डबल हड्डी ते सारे चंगे जानवर ले आंदे हैं। शफ़क़त भाई थोड़े जानवर चंगे होंदे ने, रेट मुनासिब करना है। रमजान मुबारक में तेरी दूसरी दफा मैं वीडियो बना रहे हैं तो मुनासिब रेट देना है। इंशाल्लाह ताला तेरे जानवर सेल हो जाए। जानवर मेरे चेक कर, जोड़ी जोड़ी करके सन चेक भी कराने ने, उस तो बाद जेड़ा ना रेट देना सारे दा पैकेज देना, ठीक है। बाकी शफ़क़त भाई दी लोकेशन साहिवाल है, आरिफ वाला रोड 101 साहिवाल। कार्गो शफ़क़त भाई आल पाकिस्तान करांदे ने, ठीक है। वीडियो पूरी देखना, इंशाल्लाह ताला जोड़ी तो बाद पूरी मुकम्मल लाट दा पैकेज होएगा जी। शफ़क़त भाई नंबर 1 पे जोड़ी माशाल्लाह, दोनों ब्लैक डिब्बे में अमृतसरी बीतल में है, ठीक है। शफ़क़त भाई कितनी उम्र है ना दी? 6 माह दे आगे हैं, 6 महीने दे डबल हड्डी दे जानवर। शफ़क़त भाई 2024 दी कुर्बानी ते कोई लावे तो लग जैसे? बिल्कुल लगेंगे। ब्रीडिंग वास्ते इस्तेमाल करने वास्ते कैसी नस्ल है? डबल हड्डी दे जानवर है। डबल हड्डी के जानवर है। शफ़क़त भाई 6 महीने उम्र है ना दी ते रेट की कर रहे हैं जोड़ी दा? ये जोड़ी दा रेट 85,000 शुएब भाई हैं। 85,000 फाइनल गल कर, बहुत हाई रेट दस दिता ही। पूरा 80 काल। अच्छा आखिरी गल कर, आखिरी गल कर, आखिरी गल आखिरी 75,000 बिल्कुल लास्ट पूरा 70,000 बिल्कुल फाइनल कर दे शफ़क़त भाई। 35 पूरा 70,000 6 महीने उम्र है यार। 35,000 रुपया 35,000 दे आओ जे बच्चे विकदे ए रेवड़ा को लोमेन ना ते 1,10,000 रेट कर दे। अच्छा फाइनल कर दे, कहीं तो घट में रुपये ही नहीं करना। 68,000 रुपए बिल्कुल लास्ट कर। 67,000 कर लवांगे, इस तू काम नहीं दे। एक मिनट वेशो भाई मेरी गाल सुनो, मैं जेड़ा जोड़ी दा रेट दे रहा, जोड़ी उस रेट ही देवांगा जेड़ा मैं पैकेज देवांगा सारे जानवर उस पैकेज। ओ बिल्कुल शफ़क़त भाई थोड़ी जायज़ गल है। सिंगल दा रेट सिंगल नाल ही होएगा, प्लाट दा पैकेज। जानवर चेक करो, जानवर माशाल्लाह खूबसूरत ने। फाइनल कर दे, कहीं तो घट में रुपये नहीं करना। फाइनल 66 बिल्कुल लास्ट शेब भाई, फाइनल 66,000। अच्छा काल ते कोई मोहब्बत हो जाए कर लवांगे। कितनी कर लिस? थोड़ी बहुत ही काल इन्ने में फर्क ही नहीं रखया। अच्छा किन्नी कर ले, जिन्नी करनी है दस दे। गाल खोल दे, कितनी मैं कर लेनी? 1,500 दी भाई। 1,500 1,500 हो गया, बाकी किन्ना बच्चे है? 64,000 पूरा 65,000। इस तू काम 100 रुपए ही नहीं आएगा। पूरा 65,000 रुपया हो जाएगा जोड़ी का माशाल्लाह। 6 महीने दोनों की उम्र। अच्छा शफ़क़त भाई अगली जोड़ी लाया, यह चीज़ा माशाल्लाह चेक कर लो, क्वालिटी प्योरिटी दोस्तों के सामने है जी। शफ़क़त भाई नंबर 2 पे जोड़ी चेक कर, कैसे जानवर माशाल्लाह दिल खुश हो गए देख के, बड़े प्यारे जानवर। मादी ब्लैक वाली है? हाँ जी ब्लैक मादी। ये ब्लैक में मादी है, ये चीज चेक कर लें। अच्छा ये नर है। दोनों की उम्र क्या है? 6 महीने सेम उम्र है। अच्छा शफ़क़त भाई खुला छाड़ देती ना तो रेट दस जरा। नर मादी जोड़ा माशाल्लाह, 6 माह दोनों की एज है। और ब्लैक वाली मादी है और ब्लैक डिब्बे में जो है वो नर है। अच्छा शफ़क़त भाई दोनों की फाइनल प्राइस दस दे। फाइनल पूरा 60 करा। आखिरी गल कर, आखिरी पूरा 55,000 बिल्कुल लास्ट। जानवर मेरे चेक शफ़क़त भैया कहीं तो घाट में रुपये नहीं करना। चंगे ले आंदे शफ़क़त भैया कहीं तो घाट में रुपये नहीं करना। फाइनल 52,000 रुपए है। 52,000 रुपया। हाँ जी 26,000 जानवर पे चेक कर। ठीक हो गया। 26,000 नर मादी जोड़ है। जो जोड़ी का रेट होगा वो जोड़ी का होगा, और जो लाट का पैकेज होगा वो बस लाट ही मिलेगी, उसमें सिंगल डबल नहीं मिलेगा जी। शफ़क़त भाई
ये दोनों नार है। दोनों नार हैं, एक शेरा प्रिंट में है और एक जो ब्लैक डिब्बे में। छोड़ दें, दोनों को छोड़ दें। शफकत भाई दोनों की उम्र क्या क्या है? 6 माह दे। 6 माह के हैं दोनों, 6 माह के हैं। ठीक है, एक शेरा प्रिंट एक काले डब्बे में। अच्छा जानवर चेक कर आज। जानवर माशाल्लाह प्यारे हैं। अच्छा शफकत भाई दोनों की प्राइस क्या है? जोड़े दा 55,000। 55,000 फाइनल गल कर। फाइनल पूरा 52। आखिरी गल कर। आखिरी गल आखिरी पूरा पंजी बिल्कुल लास्ट। बिल्कुल लास्ट। मादी इन्होंने नाल नहीं हैगी हैं ये दोनों नाल बिल्कुल आखिरी कर दे शफकत भैया। इस तू घट में कर रुपये नहीं करना। चलो तेरी खातिर 48,000 कर लेने। 48,000 रुपये की 24,000 जोड़ी हो जाएगी माशाल्लाह। ये चीज़ें चेक कर लें, 6 माह दोनों की एज है। 24,000 में बिल्कुल मुनासिब और माकूल रेट है। चीज़ें चेक कर लें माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत जानवर है जी। शफकत भाई एक नागरे डिब्बे एक नागरे अच्छा नार मादी जोड़ है। और फेस सीधा कर मादी दा फेस सामने कर। हेलो ये माशाल्लाह चेक कर लें, ये मादी है ठीक है और ये नर है। शफकत भाई छोड़ दें, खुला छोड़ दें, दोनों को ना तंग करें। अच्छा शफकत भाई दोनों की उम्र क्या क्या है? 5 महीने दे। 5 माह दोनों की एज है। ये नागरे फुल में जो है ये नर है और वो मादी है। अच्छा शफकत भाई स्क्रीन पे आके बताएं जरा फाइनल क्या प्राइस हो जाएगी? जोड़ी दी 52,000 बिल्कुल आखिरी पूरा 50,000 बिल्कुल लास्ट। उम्र थोड़ी है ना दी, उम्र बिल्कुल थोड़ी है, यानी कि 4 महीने। चलो शेब भाई ना 46,000 23,000। अच्छा शफकत भैया कहीं तू घाट में रुपया ही नहीं करना। 45 तो घाट नहीं मिले हैं। 45,000 से कम नहीं होंगे। नर मदी जोड़ा है, 4 माह एज है। एक नागरे डिब्बे में है और एक नागरे में 4 माह एज है। और कितना फाइनल बोला है? पूरा 45,000। पूरा 45,000। अगली जोड़ी लाए शफकत भाई। छोड़ दें, खुला छोड़ दें, खुला छोड़ दें जी। शफकत भाई नार है मादियाँ क्या सीन है? एक काले डब्बे भीतर मादी हैगी, एक नागरे च नार है। ये वाली मादी है ठीक है, ये चेक कर लें, ये मादी है। और एक नागरे डिब्बे में है और एक काले डिब्बे में। 3 बकरों की जोड़ी, 2 बकरे और एक मादी है। अच्छा तीनों की उम्र क्या क्या है? इस बकरे की उम्र कितनी है नागरे डिब्बे की? 5.5 महीने उम्र है। अच्छा मादी की उम्र कितनी है? 5 महीने। ये भी 5 महीने का नार भी 5 महीने का ठीक है। अच्छा इधर वापस चला। इक्के बकरी का जोड़ा है। इक्के जोड़ी था। अच्छा वो कान सीधा। अच्छा शफकत भाई तीनों अगर कोई भाई आपसे लेता है तो क्या प्राइस लगेगी? 80,000 रुपया फाइनल ज्यादा रेट जानवर तो आज। अच्छा आखिरी 80,000 तीन किमें पाएगे? ये पाएगे ना 26,500। साढ़े नहीं ज्यादा रेट। फाइनल गाल कर। फाइनल पूरा 75। अच्छा आखिरी गाल कर। आखिरी 72 कर बिल्कुल लास्ट पूरा 70 किमें पाएगे? ये 70 पाएगा जनाब जी। हिसाब तुसी अपने आप ही ला लो। 23,000 सवा 23,000 सवा 23,000 जानवर मेरे चेक कर। अच्छा आके इस तू घाट में रुपया ही नहीं करना। अगर कोई भाई ये तिन्ने लवे था पूरा 68 कर लेने यार। पूरा 68,000 रुपया हो जाएगा मेरी खातिर। ठीक है चला इन्होंने। एक मादी है और 2 नर है माशाल्लाह। ये चेक कर लें, ये वाला नर है, ये मादी है और जो ये वाला नर है। तीनों 68,000 के हो जाएंगे। ठीक है अगली लाया जोड़ी। अच्छा लास्ट पे बकरी आ गई है शेरा प्रिंट में। शफकत भाई कितने सुए में है? ये दूसरा सुआ होने ने। शफकत भाई बकरियां दे सिस्टम शुरू कर दिते हां जी भाई बड़े कहंदे यार कोई शेरे प्रिंट सानू एक विच मादी चाहिए। अच्छा दोस्तों की फरमाइश पे शेरा प्रिंट लेकर आए हैं। 6 दांत दे दूसरा 6 दांत में सेकंड टाइमर। अच्छा कंफर्म गब्बन है? कंफर्म 2.5 माह की गब्बन है। 2.5 माह की शफकत भाई कोई नहीं होंदी, खाली भी निकल आंदी है। ये कंफर्म हैगी। अच्छा जे अगर खाली निकल आए तो फिर कोई नहीं यार टेंशन नहीं लेनी किसी किस्म की जेडी आपा गल करांगे पक्की है। नहीं अगर खाली निकल आई तो फिर की उस खाली निकल आए तो गब्बन दे पैसे देंगे। गब्बन दे पैसे देंगे ठीक है। जेड़ा खर्चा होया वो साडा खर्चा आने जाने का फिर आपका खर्चा होना है ठीक है। तो ये 2.5 माह की गारंटी शुदा गब्बन है ठीक है। अच्छा शफकत भाई प्राइस की कार है माशाल्लाह, हाइट भी काफ़ी ज़्यादा है बकरी की। छोड़ दे खुला छोड़ दे। ये माशाल्लाह चीज़ चेक कर लें, काफ़ी हाइट में है, शेरा प्रिंट है, 6 दांत फ्रेश है और सेकंड टाइमर है। 2.5 माह की कंफर्म गब्बन है गारंटी के साथ। अच्छा शफकत भाई फाइनल प्राइस बताएं। इंदा रेट तो लोकां को 80-90 करदे पे शेब भाई तुसी आ गए ने। इंदा रेट पूरा 72,000। अच्छा फाइनल गाल का रेट बहुत हाई कर देता है पूरा 70। अरे 2.5 महीने दी कंफर्म नहीं है बकरी माशाल्लाह चंगी है। फाइनल गाल कर। फाइनल पूरा 65 करांगे। आखिरी गाल करांगे बिल्कुल आखिरी 10 दे। चलो 62,000 रुपए। शफकत भाई वो रेट दिया के तू घाट में रुपये नहीं करना। तू काम 100 ने बेचनी बकरी चेक कर। शफकत भाई मसला है ना बकरी बड़ी चंगी है, नस्ली जानवर है। अच्छा छाड़ दें चाह जामन दें पूरे 60,000 रुपये की हो जाएगी। बाकी कॉल पे आप खुद शफकत भाई से कर सकते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह तकरीबन 41-42 इसकी हाइट होगी अंदाजन। बाकी आप शफकत भाई से इसकी डिटेल ले सकते हैं। 60,000 की हो जाएगी ठीक है।
अच्छा शफकत भाई टोटल जानवर ले आप पैकेज दे ज़रा। ये माशाल्लाह चीज़ें चेक कर लें। माशाल्लाह गोट फार्मिंग स्टार्ट करने का बेहतरीन यानी कि कम कॉस्ट में बेहतरीन गोट फार्मिंग स्टार्ट होगी। तो आप शफकत भाई से रब्ता करके जो है ना जानवर परचेज़ कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला उम्मीद करता हूँ कि पहले की तरह इस बार भी आप शफकत भाई से भरपूर तावन करेंगे और शफकत भाई भी आपसे तावन करेंगे। तो शफकत भाई पैकेज दें आप अगर कोई भाई कितने जानवर हैं टोटल? मैं शेख भाई जी लादा रेट दिता, मैं उस रेट ते कायम हाँ, ठीक हो गया। बाकी कोई पूरा लाट लेना चाहे ना, मैं लाट दा भाई नु पैकेज दे देना, प्यारा जहा पैकेज है। अच्छा शफकत भाई प्यारा साहब ने बोला पैकेज देना है, ठीक है। टोटल कितने जानवर हैं? देवांगे मेरे को छोटे 11 जानवर है। अच्छा छोटे 11 जानवर हैं। 12वीं बकरी पैकेज में शामिल है कि नहीं है? बकरी अलग है। अच्छा बकरी अलग है, बकरी का भी आपने पैकेज दे देना, ठीक है। बकरी का पैकेज दे देवांगे। अच्छा शफकत भाई कोई भाई 11 के 11 आपसे जानवर लेता है, ठीक है। सिंगल जोड़ी का रेट आपने अलग अलग दे दिया, वो उसी रेट में होंगे, ठीक है। अगर कोई भाई आपसे 11 के 11 जानवर लेता है तो क्या प्राइस होगी? इन्हां दा आपा भाई ना लावांगे 26,000 फी जानवर। 26,000 नहीं फाइनल गल कर। छोटे ना 26,000 रुपए की। शफकत भाई फाइनल गल कर दे, इस तुगाट में रुपये नहीं करना भाई 25,000 ला लवांगे। शफकत भाई वो गल कर रहा है इस तुगाट में रुपये ही नहीं करना। चलो पूरा शेर भाई चवी कर ले, चवी है काल ते कोई मोहब्बत हो जाए। मैं कोई भाई साडे को लागे होंदे प्यार मोहब्बत करांगे इंशाल्लाह। कोई भाई इधर आएगा तो प्यार मोहब्बत होगी, काल पे प्यार मोहब्बत नहीं होएगी। बिल्कुल करांगे। अच्छा शफकत भाई कोई भैया ऐसा है जी अंदर को पहले 1-2 लाटा लियां होवें या 3 लाटा लियां सेल कीते, बहुत सेल कीते माशाल्लाह बहुत जान। अच्छा वो भाई दे ना राब्ता करे तो दे वास्ते कोई मोहब्बत है? अपन ना मोहब्बत कर लवांगे। कितनी कार ले से? 23.5 करांगे फाइनल। 23,000 हो जाएगा, ठीक है माशाल्लाह। 23,000 में हो जाएगी। पूरे साहिवाल जो जानवर घट मिलेंगे, बिल्कुल हकीकत गल है। अच्छा शफकत भाई एक दफा दोबारा अपना नंबर दस दे। 0311 0311 69 62 101 व्हाट्सएप नंबर, कॉल नंबर, ठीक है ना। खुला चला के जरा 23,500 पर पीस के हिसाब से हो जाएंगी। अच्छा शफकत भाई बकरी का पैकेज नहीं दिया आपने? ऐसे चेक करो बकरी का मैं फाइनल 60 किया है। चलो तुसी कहंदे हो तो 2000 और उड़ा देने हैं। 58,000 58,000 की बकरी हो जाएगी, ठीक है। बाकी ये 23,500 के हिसाब से हैं। तो इस वीडियो के साथ हमें इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।